जी कहाँ हो फातिमा? क्या है? क्या हो गया फातिमा? तबीयत ठीक नहीं है आपकी? बुखार हो गया है फातिमा? नहीं है फातिमा, क्या हो गया बच्चे? क्या हो गया फातिमा? हाँ फातिमा, क्या हो ये? हाँ फातिमा, क्या हो ये आपको? हाँ बुखार हो ये? फातिमा बुखार हो ये? नहीं कहाँ पे हो ये बुखार? जीबो? कहाँ पर? सर पर बुखार हो ये? हाँ फातिमा, बच्चे कहाँ हो ये? तबीयत ठीक नहीं है आपकी? क्यों रो रही थी आप? आप रो रही थी? फातिमा, आप रो रही थी? क्यों रो रही थी फातिमा? क्यों रो रही थी? आपकी डॉल इतनी छोटी सी डॉल है? नहीं बड़ी है ये इसके बाल है ये। आपने तो तोल दिया ये कागल है। हाँ अब ये कि डॉल हाउस में से डॉल निकाल के तोड़ दिए। हाँ बेबी डॉल है ये तो। क्या हो गया फातिमा? बुखार हो गया? दवा पिए? मुंह तो साफ करो, अंदर से थोड़ी साफ करना है, ऊपर से टीथ क्यों साफ करियो? मुंह साफ करो बेटे। हाँ मम्मा ने टिश्यू रखे थे, आपने कपड़े भी गंदे कर दिए और जी फैला दिए। जी बच्चे ये मुंह साफ करो और टिश्यू ले लो, दूसरा टिश्यू दे दो, ये साफ करो। मुंह गंदा कर लें, साफ करो। ला मम्मा साफ करें। नहीं फातिमा खुद करेगी। रोजी जी, रोजी साफ करिए और दे दूँ? और रोजी साफ करनी है, लो वो भी साफ करो, दवा लगी हुई है। अंदर से नहीं फातिमा, बाहर से करो। देखो यहाँ लगी हुई, यहाँ लगी हुई है दवा। लाओ मम्मा साफ कर दें। क्या हुआ है फातिमा आपको? नज़ला जुकाम हो है? फातिमा ने भी दवा पी है, फातिमा का सारा मुंह गंदा हो गया।